نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الأمين الرؤوف الرحيم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم صدق الله مولانا العظيم. ارشاد فرمایا اللہ پاک نے سورہ حجرات میں, جان لو کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے اندر موجود ہیں. اب مجھے یاد آ رہا ہے کہ غالباً اتنے حصے پر گفتگو ہو گئی تھی, اب آگے شروع کرتے ہیں. ارشاد فرمایا لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم. یہاں ایک ایمانی بات کہی گئی ہے اور ایک اسٹریٹجک بات کہی گئی ہے. ایک بات کا تعلق اسلامک فیتھ کے ساتھ, ایمان کے ساتھ, عقیدے کے ساتھ, یعنی تھیولوجیکل بات, اور دوسری اسٹریٹجک. عقیدے کی بات تو یہ ہے کہ صحابہ کرام کی ایک سوسائٹی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جمہوری معاشرہ تشکیل دیا تھا. کیا؟ جمہوری معاشرہ تشکیل دیا تھا, لوگوں کو جمہوری حقوق عطا فرمائے تھے, انسانی حقوق دیے تھے, معاشی, سماجی, مذہبی, قانونی حقوق عطا فرمائے تھے, آزادی یہ رائے دی تھی. اور میں یہ بات کہتا ہوں, بلکہ ابھی پچھلے دنوں شاید آپ کو نہیں معلوم, یورپ کا پتہ چلا آپ کو جو پرائم ٹی وی پر لیکچرز کے اور خطابات کی جو ریکارڈنگز ہوئی ہیں, آپ کو تو نہیں پتا ہیں؟ وہ جو فہم القرآن یہاں بند ہوا تھا کسی زمانے میں, فہم القرآن کے نام سے نہیں دوسرے عنوان سے وہ یورپ میں پاکستانی ٹی وی نے کھول دیا. اب یورپ میں ایک پرائم ٹی وی چلتا ہے زی ٹی وی کے مقابلے میں. کیا؟ جو انڈین ٹی وی ہے زی ٹی وی, اس کے مقابلے میں پرائم ٹی وی ہے یورپ, پورے یورپ میں. تو وہاں آدھ آدھ گھنٹے کا ایک خطاب, اس کی پوری سیریز وہ نشر کر رہے ہیں. ہمارے تو 12 خطاب ریکارڈ ہو گئے ہیں, 13واں کرانا ہے, اور اس پوری 13 خطابات کی سیریز کا عنوان رکھا ہے علم. کیا؟ وہ آخری خطاب ختم ہو جائے گا, اس کی پبلسٹی ایک مہینے سے شروع ہے, اور پہلا لیکچر اور خطاب جو ٹیلی کاسٹ ہوگا وہ 30 مئی سے ہو رہا ہے. پھر یہ 13 ہفتے چلتا رہے گا, اور ہر خطاب ہفتے میں 2 بار ریپیٹ کریں گے. اور جو آپ کے لیے خوش آئند بات ہے, اس کا جو انہوں نے پرومو بنایا ہے نا انٹروڈکشن کے لیے, خطاب سے پہلے جو 1 منٹ کا وہ جھلک, وہ منہاج القرآن ماڈل ٹاؤن کے سیکرٹریٹ سے لے کر جامع المنہاج کے تحفیظ القرآن تک, اور شریعہ کالج سے لے کے گرلز کالج تک اور لورل ہوم سکول تک, پورے دونوں کیمپسز پر مشتمل 1 منٹ کا پرومو بنایا ہے. اس کے علاوہ کچھ اور شامل نہیں, اور یہ اس وقت ٹی وی پر چل رہا ہے. یہاں اس حال کے اندر جو بچے میجر نور صاحب کے جو شاگرد ہیں اور قاری علی بخش صاحب کے جو قرآن مجید یہاں لے گئے تھے نا, تو یہ اس میں یورپ میں چل رہے ہیں, قرآن مجید پڑھ رہے ہیں.
गर्ल्स कॉलेज की बच्चियों का है, उसमें लॉरल होम स्कूल के बच्चे बच्चियों का है, शरिया कॉलेज, कंप्यूटर कॉलेजेस, टीसी, सारे टीसी, टीएमसी, ये सारा एक मिनट की जो उन्होंने हर खिताब से पहले जो झलकी बनाई है वो आपके पूरे कैंपस पर मुश्तमिल है। तो खैर, उसमें मैंने मिसाक मदीना पर 4 लेक्चर्स दिए, बल्कि 6 लेक्चर्स दिए। कितने? 13 में से अभी 6 लेक्चर मिसाक मदीना पर दिए। और मिसाक मदीना का भी टेक्स्ट डिस्कस नहीं किया, मतन नहीं डिस्कस किया, मतन के बगैर मिसाक मदीना के मुख्तलिफ पहलुओं पर 6 खिताब किए। उसमें मैंने इस चीज़ पर बड़ी रोशनी डाली। तो वो जब वो टेलीकास्ट हो जाएंगे टीवी पर, यूरोप में चल जाएंगे, तो फिर उसकी किस्तें रिलीज हो जाएंगी, आप लोग सुनेंगे। और कारी अला बख्श साहब की तिलावत से वो शुरू होता है प्रोग्राम यूरोप में। तो कारी अला बख्श साहब अब यूरोपियन हो गए हैं। किधर हैं? यूरोपियन हो गए हैं। अब देखिए कोट पेंट टाई के साथ किस दिन नमोदार हो जाते हैं। इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक की पांच आयतें, उससे प्रोग्राम शुरू होता है। तो मैं ये बता रहा था कि उसमें मैंने तफसील के साथ ये बात, जब वो लेक्चर सुनेंगे आपको समझ आएगी, डिटेल से बात की। ये बात समझने वाली है, ये जो आयत करीमा का रेलेवेंस है, वो रेलेवेंस ये है कि दो बातें देखने वाली। एक तो अल्लाह पाक ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मुकाम अता किया कि आपकी बेसत के उस ज़ाहरी ज़माने से लेकर क़यामत के दिन तक पूरी उम्मत मुस्लिमा को ये फरमाया कि जो दौर, जो ज़माना, जो सदी, जो मुआशरा, जो मुल्क और जो इलाका भी होगा, मुसलमानों जान लो कि रसूल तुम्हारे अंदर है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे अंदर है। ये जो एक दायमी मौजूदगी का तसव्वुर, इटर्नल प्रेजेंस, इटर्नल प्रेजेंस, स्पिरिचुअल प्रेजेंस, मैंने इसकी तफसील पर आपको पिछला खिताब इसकी तफसीलात पर था। एक तरफ तो ये मुकाम अता किया कि कोई ज़माना और मुसलमानों का कोई मुआशरा किसी न किसी शक्ल में हुजूर अलैहिस्सलाम की मौजूदगी और स्पिरिचुअल और प्यारी प्रेजेंस से खाली नहीं होगा, यानी हर ज़माने के ऊपर आका अलैहिस्सलाम मौजूद है। एक तरफ तो ये मुकाम दिया, अब देखना बैलेंस कैसे क्रिएट हो रहा है। दूसरी तरफ आका अलैहिस्सलाम ने मुआशरा जम्हूरी बना दिया। अब जम्हूरी मुआशरे में तो इख्तिलाफ राय का भी हक होता है, इख्तिलाफ राय का। एक ईमान का मरकज व महवर और सबके ईमान के ऊपर आका की ज़ात, अगर हुजूर की ज़ात से इख्तिलाफ हो तो ईमान ही नहीं रहता, बंदा मुसलमान ही नहीं रहता। एक तो ये मुकाम है रिसालत का। दूसरी तरफ जो मुआशरा आपने तश्कील दिया और जो निज़ाम तश्कील दिया वो डेमोक्रेटिक सोसाइटी बना दी, जमहूरी निज़ाम बना दिया। उसमें इख्तलाफ राय, मुशावरत, डिस्कशन, ओपन डिबेट का माहौल है। इशू पुट अप होते हैं, डिबेट होती है, मुशावरत होती है। तो जहाँ मुशावरत होगी, अगर इख्तलाफ राय का हक ना हो तो मुशावरत होती जी? तो नहीं। तो एक तरफ ये सूरत कर दी। अब ऐसी सूरत में अल्लाह पाक ने हमें क्या पॉलिटिकल कल्चर, क्या सोशल कल्चर, क्या रिलीजियस और स्पिरिचुअल कल्चर, और क्या लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल कल्चर क्या दिया है। इस सिचुएशन के अंदर हमें कल्चर क्या इमर्ज करके दिया है, वो बात समझने वाली। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशावरत का एक और जमहूरियत का एक मुआशरा दिया, और उसकी जो सेटअप था जमहूरियत का, शायद आपको मैंने कभी बयान नहीं किया, गालबन मौका नहीं हुआ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमहूरियत को, डेमोक्रेसी को ग्रॉस रूट लेवल तक पहुंचा दिया और डेवोल्यूशन ऑफ पावर्स कर दिया। ये जो आज पूरी दुनिया डेवोल्यूशन ऑफ पावर्स की बात करती है, और लोकल बॉडीज नहीं बनती, लोकल बॉडीज के इलेक्शन होते, ये लोकल बॉडीज सिस्टम के बानी ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिस साहब बताता है कोई ये बात, कोई बात इस कौम को बताए तो कौम अंधी क्यों रहे। लोकल बॉडी सिस्टम इसके बानी कौन है, बोलिए,
आका अलैहिस्सलाम भाई हर अच्छी चीज जो इस कायनात में है उसके बानी आका अलैहिस्सलाम, किसी भी अच्छे से अच्छे निज़ाम की हर अच्छी खूबी उसके बानी आका अलैहिस्सलाम, बानी इस्लाम है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, हर मोहल्ले में जैसे वार्ड होते हैं वार्ड बना दिए, और हर इलाके में हर मोहल्ले हर वार्ड में 10-10 अफराद चुन लिए, लोकल बॉडी बन गई, उनके ऊपर एक काउंसलर मुकर्रर कर दिया, काउंसलर मुकर्रर कर दिया। उसका नाम काउंसलर तो हम कह रहे हैं ना आज की जुबान में, उसका नाम अरीफ रखा। क्या अरीफ, ये काउंसलर या हेड होता था 10 रुकनी लोकल बॉडी का, और 10 रुकनी लोकल बॉडी उस वार्ड को उस मोहल्ले को रिप्रेजेंट करती थी। फिर तो 10 काउंसलर वार्ड बन गए ना अरीफों के, तो जब 10 वार्ड बन गए इसी तरह 10-10 लोकल बॉडीज को मिलाएं, फिर 10 लोकल बॉडीज, फिर अगले वार्ड की, फिर अगली, तो जब 10 लोकल बॉडीज मिल गई, 10 वार्ड मिल गए, तो उनकी 10 लोकल बॉडीज का मतलब है 100 अफराद मिल गए, फिर 111 हो गए हर काउंसलर अरीफ मिलाकर, तो 10 लोकल बॉडीज के ऊपर फिर जो हेड बनाया उसका टाइटल नकीब रखा। क्या रखा, नकीब। वो बेसिक यूनिट हो गया डेमोक्रेसी का, ये उसके ऊपर एक सेक्टर हो गया नकीब। वो जो नौकबा थे वो हुजूर अलैहिस्सलाम की कंसल्टेशन और आपकी असेंबली में मेंबर थे, जो काउंसिल आपने बनाई थी मुशावरत की, जमहूरी काउंसिल, फेडरल काउंसिल, पार्लियामेंट, असेंबली, जो ना है ना नाम चाहे दे दे, उनका ताल्लुक हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ था। वहाँ पूरे शहर के और पूरी स्टेट के रियासत के मामलात डिस्कस होते थे। तो इस तरह स्ट्रेट अवे पावर्स डेवोल्यूशन के जरिए नीचे चली गई थी और मुशावरत नीचे से ऊपर आ गई थी। ये हमारा निज़ाम है। तो अब आप अंदाज़ा करें कि, और फिर हर जो इलाका था वार्ड या काउंसलर बड़ा, तो मुख्तलिफ सेक्टर्स के फिर आगे असम्बली हाल थे, छोटे छोटे असम्बलीज थी, इज्तिमा गाह थी। क्या इज्तिमा की जगह थी, उसको सकीफा कहते थे। क्या कहते थे, तो मुख्तलिफ कबाइल मुख्तलिफ इलाकों में रिहाइश पजीर थे, उनके लोकल बॉडीज थी, सेक्टर्स थे, उनके लिए एक अलग असम्बली की जगह थी जहाँ वो असेंबल होते, मीटिंग होती, घंटियाँ बजा देते थे, ऐसे नकारा बजा देते, इकट्ठे हो जाते, मीटिंग होती, असेंबली का इजलास तलब हो जाता, वहाँ लोग जमा होते और मैटर डिस्कस होते। तो आका अलैहिस्सलाम ने इस तरह उनको एक राइट दे रखा था। अब यहाँ एक तारीखी हवाला देता हूँ, आपकी समझ में आ जाएगी बात। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ और नए खलीफा का तकर्रर होना था, तो आपने तारीख में पढ़ा है कि अंसार सकीफा बनू सायदा में एक इज्तिमा कर रहे थे। ये पढ़ा कि नहीं आपने, सकीफा बनू सायदा उसमें इज्तिमा कर रहे थे, और उसमें सैयदना सिद्दीक अकबर, सैयदना फारूक आजम को इतला मिली कि कहीं वो कोई ऐसा गलत डिसीजन ना ले बैठे जज्बात में, तो वहां पहुंच गए थे, फिर वहां तकरीर हुई। वो सकीफा बनू सायदा एक अंसार की असम्बली थी, वहाँ डिस्कशन हो रही थी, और सैयदना सिद्दीक अकबर और सैयदना फारूक आजम वहाँ पहुँचे, बहुत बड़ा इज्तिमा हो रहा था। यह आपकी हर तारीख की किताब में, अगर पहली बात हर किताब में दर्ज नहीं बाज़ों में है, तो ये बात तो आपने पढ़ी है ना। और ये जो नुमाइंदगान होते थे, ये पार्लियामेंट बन जाती थी मदीना की। जब सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु का विसाल हुआ और नए खलीफे का चुनाव होना था, सैयदना उस्मान गनी और सैयदना अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, दो नामजदगियाँ हो गईं, दो कैंडिडेचर प्रपोज हो गए थे। कितने, ये डेमोक्रेसी थी या नहीं बोली, नहीं थी जमहूरियत, दो नाम आ गए, वोटिंग हुई, तो वो एक कैबिनेट थी छोटी, उसमें बराबर हो गए वोट,
उसमें फिर उन्होंने कहा कि अब मदीना की पार्लियामेंट को केस रेफर करें। ये जो नुक्ता दमयानी बता रहा हूं ये आपकी किताबों में दर्ज नहीं होता, ये पाकिस्तान में पढ़ाई जाती है ना, इसमें ये दमयानी स्टेज दर्ज, ये लिखने वालों के इल्म की कमी है। इतना दर्ज है कि वो 6 रुकनी बॉडी में वोट बराबर हो गए और फिर हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ को मुकर्रर किया गया, उन्होंने फिर राय आमा ली। ये तो मालूम है ना, पढ़ा है कि नहीं आपने? किसने पढ़ा? हाथ खड़ा करें, ऊंचा करें। चले तो ये सैयद अब्दुल रहमान बिन औफ को जो केस रेफर हुआ ये किताबों में दर्ज है, दूसरी स्टेज। ये दूसरी नहीं थी, ये तीसरी स्टेज थी। ये गलत दर्ज है। पहली स्टेज में जब वोट बराबर हुए तो केस पार्लियामेंट को गया, उस वक्त मदीना तैयबा की पार्लियामेंट 50 अफराद पर मुश्तमिल थी। पार्लियामेंट ऑफ मदीना, उसके मेंबर्स कितने थे? MPs, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, अराकीन मजलिस शूरा मदीना पाक, MNAs, जो लफ्ज चाहे कह लें, ये तो आज की टर्म्स हैं। तो मदीना की पार्लियामेंट और शूरा के मेंबर कितने थे? 50। तो केस पार्लियामेंट को रेफर हुआ। दो कैंडिडेट्स हैं, खुद तो नहीं पुट किए उन्होंने नाम, सहाबा तजवीज करते थे ना, तो आते आते वोट हो गए, वहां भी डिवीजन होगी, बराबर वोट निकले, आधे सीधना उस्मान गनी के हक में और आधे सीधना अली शेर खुदा। तो दूसरी स्टेज के बाद तब हजरत उस्मान अब्दुलरहमान बिन औफ को चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर किया गया। हजरत अब्दुलरहमान बिन औफ को तब चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर किया गया। तब उन्होंने फिर जनरल इलेक्शंस करवाए। क्या? और जनरल इलेक्शंस 3 दिन होते रहे। उस जमाने बैलेट पेपर सिस्टम तो नहीं था कि कोई पर्ची में वोट डाले, फर्दन फर्दन राय लेते थे, पूछते थे। और यहां तक तब ये तबकात इब्ने साद वगैरह किताबों में आता है कि पढ़े लिखे लोगों से खुलम खुला तबादला ख्याल करके पूछते थे, रीजन भी पूछते थे, और अनपढ़ लोगों से सिर्फ वोट राय लेते थे। आप किसके हक में? तो अनपढ़ लोगों को भी शऊर था, लिखना पढ़ना नहीं जानते थे मगर शऊर। और तबकात इब्ने साद में है कि वोट सिर्फ मर्दों में नहीं डाले, औरतों ने भी डाले, ख्वातीन ने भी डाले। डाले से मुराद ख्वातीन ने राय दी, उनकी राय भी रिकॉर्ड की गई, वोट लिया। तो मैं कल उसी प्राइम टीवी में परसों बता रहा था कि अमेरिका में क्या औरत को वोट देने का हक इस सदी के 1920 तक नहीं था। अमेरिका में औरत को 1920 तक वोट देने का हक नहीं था, इसके बाद आईनी तरमीम के जरिए 1920 में मिला है औरत को वोट देने का हक। और मुस्तफ़ा के आइन में सैयदना उस्मान गनी के इलेक्शन में औरतों ने वोट डाला था, रज़ियल्लाहु ताला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आइन मुस्तफ़ा में। और आइन मुस्तफ़ा में सैयदना अबू बकर, सैयदना उमर फारूक की पार्लियामेंट में औरतें मेंबर थी, उनसे भी पहले औरतें। बोलिए, ये कैसे पता चल गया? अब जो तुलबा हैं और जो असातिज़ा हैं, यही तो चाहता हूं कि आप बेटे इल्म दीन को इस तरीके से लेके ऊपर उठे निकलें, तब दुनिया को पता चले कि बाकी मदरसों, तालीमी इदारों, जामियात, यूनिवर्सिटियों के तलबा और मिनहाज इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के तलबा के पास जो इल्म का सौदा है उसमें इतना फ़र्क है। तब जाके आपका सौदा दुनिया खरीदेगी। आज मेरी बात समझ गए? तब आप कमाल खरीदा जाएगा। ये कंपटीशन है आपका। जब आप इस कंपटीशन में आगे बढ़ेंगे और इतनी तैयारी और मेहनत करेंगे, मुताला करेंगे, तो तब आने वाले वक्तों में आप कारामद होंगे, वरना जमाना आपको पीछे फेंक देगा। जमाना पीछे, जमाना किसी को रियायत नहीं देता।
तो ये सवाल के सीधा फारूक आजम की पार्लियामेंट में औरतें मेंबर कैसे थी, लिखा हुआ अशगा की किताबों में? बोलिए बोलिए ना बेटे, ये जुमला तो नहीं मिलेगा आपको कहीं ऐसा लिखा हुआ, मगर है तो सब कुछ वही किताबों में, लेना पड़ता। वो इस तरह थी। मैंने ये बात कैसे कही, इस दलील पर कह रहा हूं, या बाकी किताबों में तो यूं दर्ज नहीं है, अब इस दलील पर कह रहा हूं। इसी तरह फारूक आजम रजी अल्लाह तआला ने पार्लियामेंट में, यानी अपनी शूरा में, जो महाजरीन अंसार की शूरा थी पार्लियामेंट की, उसमें एक बिल पेश किया, उसमें अब देखो ना, जब आप ये बात करेंगे, और अगर आप मिनाजुल कुरान यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए ना हों और किसी दूसरी ऐसी जगह पढ़ें जहाँ जदीद रोशनी और वसत इल्म की नहीं है, तो वहाँ जब आप उस्ताद को या अपने किसी नजबी आदमी को कहें, तो वो पैर देगा अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। ये कादरी साहब को दिमाग को क्या हो गया, वहाँ बिल होते थे खुलफाए राशिदीन की, वहाँ बिल का क्या ताल्लुक, नहीं समझे? वहाँ पार्लियामेंट ही होती थी कोई, वहाँ बिल कैसे आ गए? वो तो अल्लाह रसूल की बातें थी और कुरान और हदीस था, बिल कैसे आ गए? एक इंटरव्यू, एक बहुत बड़े मजहबी रहनुमा का इंटरव्यू हो रहा था, बहुत बड़े नामवर और बहुत बड़ी जमात के सरबरा और सारा कुछ है, बड़ी मुद्दत पहले की बात है, मेरी नौजवानी थी मेरी, तो मैं उस जगह बैठा था किसी कमरे में, मेरे सामने प्रेस वाले इंटरव्यू कर रहे थे, कोई कॉन्फ्रेंस हो रही थी बहुत बड़ी। उस दौरान उन्होंने वो जो आलिम दीन थे और मजहबी रहनुमा, उनसे पूछा, अगर आपकी हुकूमत आ जाए तो मुकन्नना यानी पार्लियामेंट और जुडिशरी और एग्जेक्टिव, इनके दरमियान इख्तियारात की तकसीम या तवाज़ुन का उसूल क्या हो, क्या करेंगे? तो वो जलाल में आ गए, उसने कहा ये सब कुछ उड़ा देंगे, यहाँ सिर्फ निज़ाम मुस्तफ़ा होगा और खिलाफत राशिदा का निज़ाम चलेगा। फिर कहते लोग हमें वोट नहीं देते, क्या करें? उन्होंने कहा यह सारा कुछ उड़ा के रख दें, क्या पार्लियामेंट, क्या एग्जेक्टिव, क्या जुडिशरी, या निज़ाम मुस्तफ़ा और खिलाफत राशिदा आ जाए। इन्ना लिल्लाह। बेटे आपको कहने का मतलब ये है, तलबा हैं, असातिज़ा हैं, मेहनत करें, इल्म को 21वीं सदी में लेके चलें। क्या इमाम आज़म ने आका अलैहिस्सलाम से हासिल किया हुआ इल्म, इल्म को इतनी तरक्की दी कि वो कई सदियों आगे चला? क्या कमाल है इमाम आज़म, इमाम आज़म ने आका अलैहिस्सलाम से हासिल करता इल्म को सदियों तक आगे चलने के काबिल बनाया। इमाम मालिक, इमाम शाफ़ी, इमाम अहमद बिन हम्बल से भी बढ़कर यही काम थे आइमा और मुजद्दीन और मुज्तहिदीन के, कि वो जो उस सदी में इल्म लेते थे और अगली सदियों को अता करते थे, मिलता तो उसी सदी में ही था ना। इमाम आज़म भाई उस पहली सदी के आखिर में पैदा हुए और दूसरी सदी के वस्त में विशाल हो गया, तो इल्म का जो ज़खीरा उनको मिला, मिला तो पहली सदी का ज़खीरा था ना। क्या मगर उसे पहली सदी का ही ज़खीरा बन के रहने देते तो वो अबू हनीफा होते, इमाम आज़म न होते। उनको अबू हनीफा से इमाम आज़म किसने बनाया? ये बनाया कि पहली सदी में जो इल्म हासिल किया उस इल्म को 14 सदियों के काबिल बना दिया। जोर तो कुरान और सुन्नत का ही है, जोर तो पीछे कुरान और सुन्नत का ही है, मगर ये काम करना है। हर कोई इमाम आज़म नहीं बन जाता, हम तो इमाम आज़म के कदमों की जो धूल है खाक, उसके एक ज़र्रे के बराबर भी नहीं है, मगर मैं तो आपको नक्श कदम बता रहा हूँ, रास्ता। इस सदी में जो इल्म लें उसे अगली सदी के लिए बनाएं, ये मेहनत करें, ये टारगेट है तलबा का, तालिबात का। अगर आप ये टारगेट पूरा नहीं करते तो मैं कहता हूँ हार जाएंगे जंग, अगली जंग हार जाएंगे। ख्वातीन मेंबर थी सीधा फारूक आजम के ज़माने में इस्लामिक पार्लियामेंट में, कैसी मेंबर थी? तो सीधा फारूक आजम ने बिल पेश किया, बिल क्या था? लिमिटेशन ऑफ डावर का, लिमिटेशन ऑफ डावर, यानी महर। अब फिका की किताबों में और हदीस की किताबों में कैसे आया है, वो ये है कि सीधा फारूक आजम रजी अल्लाह तआला ने एक रोज़
महर की हद मुकरर करने के लिए तजवीज पेश करवाई। अब बात तो इतनी, मैंने कोई नई चीज तो नहीं गढ़ ली, मैंने कोई वाकया क्रिएट तो नहीं कर लिया अपने आप, पैदा तो नहीं कर सकता ना कोई आदमी। आपने महर की हद मुकरर करने की तजवीज पेश फरमाई, ये कुतुब हदीस में भी है, कुतुब फिका में। अब सवाल पैदा होता है अगली बात कि साफ जाहिर है वो अनार की तो थी नहीं, एक निज़ाम था, वो खलीफतुल मुस्लिमीन थे, एक स्टेट थी, और कुतुब में आता है एक मजलिस शूरा थी, मुहाजरीन अनसार की बाकायदा शूरा थी। तो ये तजवीज़ें राह चलते हुए गली कूचे में लोगों को पेश की जाती हैं या बाकायदा शूरा के इजलास में पेश की जाती हैं? बोलिए। अब मैं आपको कनेक्शन दे रहा हूँ, कनेक्ट किस तरह करना होता है। ये तजवीज़ें कहाँ पेश की जाती हैं? शूरा में। शूरा को पार्लियामेंट कहते हैं, शूरा को पार्लियामेंट कहते हैं। तो जब आपने पेश की तरमीम की कि उससे पहले महर की कोई हद नहीं थी, जितनी जिसका जी चाहे मुकर्रर कर ले, अदा करे उसकी मर्जी न करे, तो लोग बड़े बड़े महर रख लेते थे और अदा नहीं करते थे। आपने कहा औरतों को तो हक नहीं मिल रहा, एक हद मुकर्रर कर दी जाए ताकि जो आदमी मुकर्रर करे हद के अंदर वो अदा भी कर दे। तो वो जो तजवीज़ पेश की महर की हद मुकर्रर करने की, उसको मैं कह रहा हूँ कि फारूक आजम रजी अल्लाह तआला ने अपनी मदीना की पार्लियामेंट में लिमिटेशन ऑफ डावर का बिल पेश किया। मैंने सिर्फ जुबान ही बदली है, यानी आज की 21वीं-20वीं सदी की जुबान में वही बात जो कुतुब हदीस ने उसी को बयान किया, और कुछ नहीं किया। और इसको अब्बा जी किबला मुझे बताया करते थे, बेटे शराब कोहन दर जाम नौ। शराब तो पुरानी ही पिलानी है, वो नहीं बदलनी, मगर जाम बदलने हैं। क्या जाम बदलने हैं? प्याले बदलने हैं हर जमाने के साथ। इस पर मेहनत करें। तो बिल पेश हुआ लिमिटेशन ऑफ डावर का। अब वो बात की औरतें मेंबर थी वो कहां से मालूम हुई? अब ये कुतुब हदीस में, हमारी फिका की कुतुब में मौजूद है। जब आपने तजवीज पेश की तो एक खातून खड़ी हो गई, एक खातून सहाबिया, एक सहाबिया खड़ी हो गई, उन्होंने उनकी तजवीज को बिल को चैलेंज कर दिया और उसका कहा कि उमर रजी अल्लाह ताला जिसकी हद अल्लाह और उसके रसूल ने मुकर्रर नहीं की, आप कौन होते हैं मुकर्रर करने वाले? देखो ये उस आयत पर बात आज नहीं रही, मैंने नुक्ता दरअसल समझाया था कि किस तरह आका अलैहिस्सलाम ईमान का मरकज व महवर और अला रास कुल हर एक के सर पर आका हर दौर में, और किस तरह जमहूरी मुआशरे का क्याम, इन दोनों को बैलेंस कैसे करना है। मैंने बात यहाँ से शुरू की थी, बस यहीं रोक कर फिर मैंने इसको इलेबोरेट कर दिया है, फिर मौजू आगे चलता रहेगा, समझाना मकसूद है। तो एक खातून खड़ी हुई तो अर्ज किया कि आपको हक किसने दिया महर की हद मुकर्रर करने का? अल्लाह रसूल ने मुकर्रर नहीं की, आप कौन होते हैं? उनकी बिल को चैलेंज कर दिया, इसको कहते हैं अमेंडमेंट बिल पेश किया। क्या? इट वॉज एन अमेंडमेंट बिल। जैसे तरमीमें नहीं होती, 13वीं तरमीम आइन में, 14वीं तरमीम, 15वीं तरमीमें होती हैं, तो अमेंडमेंट बिल पेश किया एक खातून ने चैलेंज कर दिया खड़े होकर। अब बात यह है कि बिल पेश हो रहा है, तजवीज पेश हो रही है शूरा में, पार्लियामेंट में, और जो पार्लियामेंट में कोई बैठा हुआ ना हो वो खड़े होकर चैलेंज कर सकता है? तो बिल पेश हुआ पार्लियामेंट में और उसमें से खातून ने खड़े होकर चैलेंज किया, तो क्या मतलब है? शी वॉज मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट, वो मदीना की पार्लियामेंट की मेंबर थी, वो सहाबिया शूरा में मौजूद थी, उस मजलिस से शूरा में मौजूद थी, तब खड़े होकर चैलेंज किया, इससे पता चल गया। और फिर उनको राइट दिया गया कि डिस्कस करें, उन्होंने डिस्कस किया, चैलेंज किया। तो आपने पूछा बीबी ये दलील आपने कहां से ली कि अल्लाह रसूल ने इसकी हद मुकर्रर नहीं की? अब यहां बात है, सरबरा का ये ज़र्फ है कि वो फिर तलखी में ना आ जाए। हमारे हजरत जिंदा पीर बैठे हैं ना, हजरत जिंदा पीर गालिब लाहौरी साहब, वो उनके मुरीद और खलीफे हैं, कोई बात इख्तलाफ राय की कर दें ये जज्बात में आ जाते हैं, फिर उनके ऊपर जलाल फरमाते हैं और बसम करके रख देते हैं उनको। इसकी वजह से इनके सारे मुरीद खलीफे भाग गए, कोई दुबई भाग गया, कोई अबू धाबी, कोई कहीं, कोई कहीं। अब तना पीर साहब हैं, खलीफा मिलता ही कोई नहीं।
न दाएं न बाएं। वो अल्लामा इकबाल ने कहा ना कि निगाह बुलंद खन दिल नवाज जां पुरसोज, यही है रख्त सफ़र मीर कारवां के लिए। तो ऐसा पीर हो कि यूं ही हर वक्त जलाल ही दिखाए तो मरीज भाग जाएंगे, जैसे जैसा जिंदा पीर लॉरी के साथ हो गया। और अगर शफकत मोहब्बत भरी निगाह हो तो दूर वाले भी नज़दीक आ जाते हैं। और भाई ऐसी बात को कहीं सच ना समझ लिया करें, ये प्यार की बातें होती, कि ये ना समझें कि कहीं ये तो सख्त जलाली पीर है इसके पास जाना ही नहीं है, तो ये तो प्यार की बातें होती। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था, तो आपने पूछा गुस्से में नहीं आए कि मेरी तजवीज़ को चैलेंज कर रही हो? यहाँ तो आज आधे इंच के 2 सेंटीमीटर कद के लोग होते हैं, और उन्हें कोई इख्तलाफ कर देना वो बर्दाश्त नहीं करते, भड़क उठते हैं। नफ्स उसका हाथी से बड़ा होता है, नफ्स हाथी से बड़ा होता है, वजूद चूटी जितना चूहे जितना, बर्दाश्त नहीं। ये हमारे फारूक साहब नहीं है, जो फारूक उल हक है हमारा उधर पर्सनल सिक्योरिटी में स्टाफ में, तो वो खालिद है हमारा जो इंचार्ज है ट्रांसपोर्ट इंचार्ज और पर्सनल सेक्रेटरी, उसकी आपस में लड़ाई हो गई थी। अब खालिद तो बहुत बड़ा तगड़ा आदमी है, फारूक उल हक तो छोटा सा है, मुख्तसर सा आदमी है, यानी यूँ समझ लें इसकी लड़ाई हो गई, ऐसा समझ जमशेद की समझ लें, और फारूक उल हक छोटा सा नौजवान है, तो इसने उसको कोई इशारा कर दिया, अब थप्पड़ मारूंगा मैं तुम्हें, या ऐसा थप्पड़ मारा, वो उड़ के आ गया। उसने कहा तू मारे मैं तुन दें गया हो तेनू, फारूक उल हक ने इसको कहा मैं तुन देंगा। तो है इसके बाजू से आधे बाजू से भी छोटा बाजू जितना। तो मैं आया, मैंने सुना, मैंने उसको बुला लिया, मैंने कहा बताओ बेटे अगर बिलफर्ज ये आपकी ऑफर कबूल कर लेता, कहता अच्छा तुन दे तो क्या करते, अगर ये कह देता ठीक है तुन दे फिर क्या करते तुम, मतलब बगैर प्लानिंग के बात कर दी, कोई फिजिबिलिटी नहीं है, कोई उसकी वर्किंग पॉसिबिलिटी नहीं है, वो नहीं तुन सकता इसको, तो कहते मैं तुन देंगा अपने देवड़े को। यहां तो सारी सोसाइटी तुनने पर बैठी है, हर छोटा बड़ा दूसरे को तुनना चाहता है, ये मिजाज है कौन का। मैं जो मजाक का लतीफा भी सुनाता हूं उसके अंदर एक माने का समंदर होता है। यहां हर शख्स दूसरे को तुन रहा है, कोई बर्दाश्त नहीं है, कोई किसी का इख्तलाफ नहीं सुनता, कोई दूसरी बात नहीं सुनता, भड़क उठते हैं, गर्मी में है हर आदमी जलाल में है, उसका पता नहीं मिलियन डिग्री टेम्परेचर में बैठा हर शख्स। यहाँ मिर्चे ज्यादा मिसाले में मिर्चे खाते हैं ना, यहाँ मिर्चे हाथ लगाने की देर है करंट लग जाता है। आप बाहर यूरोप वेस्टर्न वर्ल्ड में चले जाएं, लोग ठंडे हैं, इख्तलाफ करते भी हैं, सुनते भी हैं, बर्दाश्त भी करते हैं, गुस्सा नहीं करते, अपनी बात कहते हैं फिर चुप करके बैठ लेते हैं, दूसरे की सुनते हैं। यहाँ तो यानी बिल्कुल कैफियत तुन में हर कोई मुबतला है, कैफियत तुन में। ये इस्लाम के कल्चर, इस्लाम के करेक्टर, इस्लाम के किरदार के खिलाफ है। बर्दाश्त होनी चाहिए, आप बर्दाश्त टॉलरेंस करेंगे तो मुआशरे में कदरें जन्म लेगी, लोग खुलकर अपनी राय देंगे, एक्सचेंज ऑफ व्यूज होगा, अच्छी बातें निकल के ऊपर आएंगी। ये पूरी सोसाइटी में होना चाहिए, सोसाइटी तो करती रहेगी, आप तो करें ना जो आप लोग हैं, कम से कम मिनहाजुल कुरान के वाबस्तगान अवामी तहरीक के लोग वो तो कल्चर डेवलप करें। मीटिंग में क्यों झगड़े हो जाते हैं आपके, गर्मी हो जाती, मीटिंग होती है और उसके बाद गर्मी सर्दी में खत्म हो जाती है लड़ाई झगड़े में। मेरी समझ में नहीं आता कि मीटिंग में लड़ाई का क्या तुक हो गया, अपनी बात कहें, दूसरे की सुने, मुत्तफिक हो जाएं, ठीक है, नहीं तो अक्सरियत ही राय पे फैसला कर दें, नहीं फैसला हुआ तो ऊपर अपील में चले जाएं, कोई हायर अथॉरिटी भी होती है। तो जमहूरिया जहन बने बेटे बच्चे लोग तलबा तालिबात सारे, और अपनी तबीयतों में वसअत और ज़र्फ़ पैदा करें, यह इस्लाम का किरदार है। और ये जो कैफियत तुम से निकल आए बाहर, क्या हाँ क्या है तन में क्या पड़ा हुआ, ये सब खाक है, नुतफा पलीद नुतफे से बने हैं और मट्टी में जाके बिखर जाना है। एक पलीद नुतफे से बने हैं जो कपड़े पर लग जाए तो नमाज नहीं पढ़ते, धोना पड़ जाता, उससे हम बने हुए हैं। जो कतरा कपड़े पे लग जाए तो नमाज नहीं पढ़ते, धोना पड़ता है, वो जिसे कपड़े पे नहीं लगाते उससे हम सारा कुछ खुद बने हुए हैं। कभी सोचा
और ये सारे तुन तुना करके और ये तुन तुना अंतुम तुन तुन तुना तुम तुन तुना तुना वो गर्दान नहीं आपकी सर्व की हैं। तो ये सारी जिंदगी इसमें गुजार के इस तुन ने जाना कहाँ है, पलीद कतरे से तुन निकला और मट्टी में जाके तुन दिया जाएगा, मट्टी में तुन दिया जाएगा और उससे 40 दिन जाके बाद में पूछो तो तुन की खबर ही नहीं होगी, सारा मुंतशिर रेत के जर। इस हकीकत पे इंसान क्या इतराता है। तो बेटे आप लोग इंसानियत पैदा होनी चाहिए, इंसान अपनी हकीकत। अल्लाह पाक ने फरमाया या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम अल्लज़ी खलक़क, ए इंसान तुझे किस शय ने मगरूर कर दिया, अकड़ता किस वजह से है, तू तो कुछ भी नहीं था, अल्लाह ने तुझे बना दिया। तो इस्लाह अहवाल होनी चाहिए। तो बात खत्म करते हुए तो सीधा फारूक आजम ने पूछा उस खातून से, नाराज नहीं हुए, मेरी बात को चैलेंज कर रही है फारूक आजम जिसके लिए ताजदार कायनात ने फरमाया अल हक को यंतिकु अला लिसान उमर, मुकाम ये हो और औरत चैलेंज कर दे और गुस्से में ना आए, ये अजमत है। जब इतना जर्ब होता है ना कि औरत चैलेंज कर दे, छोटा चैलेंज करे, गुस्से में ना आए, तो फिर हक भी उसी की जुबान पे बोला करता है, हर एक की जुबान पे नहीं बोलता हक, हर एक की जुबान पर वो भी जुबान मुंतखब करता है जर्फ देखकर। तो गुस्सा नहीं होना चाहिए क्या। और आपके अंदर एक लोगों में ये प्रॉब्लम है, तवज्जो से सुने, आप अपने माइंड को बंद रखते हैं दूसरे की प्रपोजल तजवीज रहनुमाई लेने के लिए, ओपन माइंडेड नहीं है। आप एक राय बना लेते हैं ना, आप लोग एक राय, और राय बना के फिर उसको क्लोज कर देते हैं अपने गेट को, डोर को, बस उसकी वजह से आपके इल्म में तरक्की नहीं होती, दरवाजा बंद कर देते हैं ना। Always be open to new suggestions, new proposals, new knowledge, new information. Always be open. खुला रहे हर वक्त ज़हन को, और फिर नई बात को तहम्मुल से सुने, डिबेट में ना पड़े, तकरार में ना पड़े, सुने फिर तोलें, उसकी बात बेहतर है, अपनी विद्रॉ कर लें, उसकी मान लें, बस। ये तरक्की का राज है, ये तरक्की का राज है। तो ये बात सीधा फारूक आजम ने की, फरमाया दलील क्या है। खातून ने कुरान मजीद की आयत पढ़ दी, फरमाया अल्लाह पाक ने फरमाया मियाँ बीवी की अगर अलहदगी हो जाए खुदा ना खास्ता, तलाक की नौबत आ जाए, तो फरमाया इन आतई तुम एहदाहुन्ना किन्तारन फलाता खुजू में, अगर ढेरों के ढेर भी सोने के माल व दौलत के ढेरों के ढेर भी दे चुके हो ना महर में, ढेरों के ढेर, और खुदा ना खास्ता अलहदगी का वक्त आए, तो उसमें से वापस न लो। उसियाबिया ने कहा कि अल्लाह पाक ने महर को बयान करते हुए ढेरों के ढेर का लफ्ज इस्तेमाल किया, इसका मतलब है देयर इज नो लिमिटेशन ऑन दावर, इससे पता चलता है कि हद बंदी नहीं है, ढेरों का ढेर भी हो सकता है। तो जब अल्लाह ने उसको ढेरों के ढेर तक की इजाजत दी है, आप हद क्यों मुकर्रर करते हैं, यह किन्तारन के खिलाफ होगा। सीधा फारूक आजम ने दलील सुनी, वहीं अपना बिल वापस ले लिया, विदड्रॉ कर लिया, विल विदड्रॉ कर लिया। इसको डेमोक्रेसी कहते हैं, ये जमहूरियत। सबसे कम जमहूरियत मजहबी लोगों में होती है, ईमानदारी की बात। जितने मजहबी लोग, जितने हम आलिम बनते हैं, मजहबी बनते हैं, मैं अपनी अपनी बात करता हूं, बाकी तो अच्छे होते हैं सारे, जितना इल्म दीन पढ़ते हैं, मजहबी बनते हैं, इमाम बनते हैं, अकायद बनते हैं, कायद रहनुमा बुजुर्ग, जितना मजहबी हमारा वो माया लगता चला जाता है ना गर्दन को कपड़े को, तगड़े होते चले जाते हैं, उतनी जमहूरियत खत्म, आमरियत आती चली जाती है। ओए होंदा कौन है तो मेरे नाल इख्तलाफ करने वाला, इसलिए मिजाज है इख्तलाफ किया झटका फिर का फतवा। तो अपनी तबीयतों में रिफ, नरमी, बैलेंस, वसत, अखलाक, इंसानी कदरें बढ़ाए। आपने विदड्रॉ कर लिया और फरमाया अख्ता इमरान वासाबत इमरातु, बेशक राय देने में मर्द ने खता की थी, औरत ने सही बात कही, तो विदड्रॉ कर लिया। तो साबित हो गया ना कि औरतें मेंबर होती थी पार्लियामेंट। तो मैंने चैलेंज किया मगरिब में, मैंने कहा अमेरिका की
कॉन्स्टिट्यूशन में तो मेंबर पार्लियामेंट होना तो दूर की बात है, औरत को 1920 तक वोट देने का राइट नहीं था, और मुस्तफा की पार्लियामेंट में औरत 1400 साल मेंबर थी पहले। तो तरक्की याफ्ता दीन और किसका निजाम, हम वो छोड़ गए, इतनी अजमत है। तो ये वो एक बैलेंस है कि एक तरफ अजमत का वो आलम आका अलैहि सलाम का, कि ईमान उन्हीं की बात मानने का नाम है, उनकी बात मानो तो ईमान, न मानो तो काफिर, और दूसरी तरफ जमहूरियत और मुशावरत, जमहूरियत और मुशावरत, तो दो चीजें अपेरेंटली कॉन्फ्लिक्टिंग नजर आती हैं ना। अब इसमें से उस मुकाम को बरकरार रखना और जमहूरियत को, निजाम को चलाना, तो क्या उसूल बनाया जाए, वो आगे फिर लोगों को तालीम और तलकीन और नसीहत की। लो युतीकुम फी कसीर मिन अल अम्र लअनितुम, इस पर गुफ्तगू अगले जुमा को इंशाअल्लाह ताला करेंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग।